साथियों, आज जब दीदी अपनी दोस्त की शादी में जा रही होती है, तभी बाहर बैठी माँ दीदी को पकड़कर दीदी का लहंगा काट देती है और कहती हैं कि तू यह बिल्कुल सिंपल सा लहंगा पहनकर जाएगी तो सब लोग हमारी बेइज्जती करेंगे। और तुझे तो पता है ना, हमारे पूरे गांव में तेरे पापा की कितनी इज्जत है, तो तू क्या सबके सामने अपने पापा की बेइज्जती करवाएगी। तो दीदी कहती हैं, माँ, आपको तो पता ही है ना कि ये ड्रेस मैंने अभी नया लिया था, आपको क्या दिक्कत है, इतनी अच्छी ड्रेस है। तो माँ कहती हैं, बेटा तू टेंशन मत ले, मैं तेरी ड्रेस को खराब नहीं होने दूंगी, अभी रुक, मैं इसे बहुत सुंदर बना दूंगी। अब जो बना उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, ये बच्ची बहुत मेहनत कर रही है, तू इसकी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर, कमेंट में जय माता दी लिख। तो साथियों, लास्ट में माँ ने तो दीदी के लहंगे को बहुत ही सुंदर सा और मॉडर्न लहंगा बना दिया। आपको कैसा लगा बताना।